जस्टिशिया आटाटोडा मदर टिंचर, ये हम यूज करते हैं खांसी के केसेस में, जहाँ पे सूखी या बलगम वाली खांसी हो, चेस्ट में बहुत ज्यादा पेन हो और ऐसा फील हो कि सांस लेने में दिक्कत हो रही है, बहुत ज्यादा चेस्ट में टाइटनेस फील हो, ऐसे केसेस में। साथ ही साथ जब खांसी आए तो आपको स्नीजिंग भी बहुत ज्यादा हो, छींके बहुत ज्यादा शुरू हो जाए, जुकाम के केसेस में जहाँ बलगम बहुत ज्यादा बन रहा हो, उसके अलावा अस्थमेटिक अटैक्स आते हो, यानी कि हर प्रकार के रेस्पिरेटरी इश्यूज में हम जस्टिशिया मदर टिंचर यूज कर सकते हैं। 15-15 बूंद आप इसको दिन में 3 बार ले सकते हैं, आधे कप पानी में डालकर।